आज की वीडियो के अंदर हम लेमन आइस टी ट्राई करने वाले हैं, वो भी ना मैंने द बेल्जियम वॉफल से मंगा रखा है। आप देख सकते हो कुछ इस तरीके की पैकिंग है इसकी। चलो जल्दी से इसको ओपन करते हैं, देखते हैं टेस्ट में कैसा होता है। बड़ी मुश्किल से ओपन हुआ है भाई, ऐसा टेप लगा के भेजा है, तो इसको भी हटा देते हैं इस ढक्कन को। इस पे ना प्रॉपर इन्होंने ब्रांडिंग करी हुई है भाई अपनी। चलो अब देखते हैं भाई आइस टी कैसा होता है टेस्ट में। बहुत ही मामूली सा हिंट है लेमन का इसके अंदर। एक तो ये प्रॉपर ठंडा है, ठीक है, उसकी वजह से ना प्रॉपर फ्लेवर्स एकदम खिल नहीं पा रहे हैं। पता नहीं लोगों को आइस टी कैसे पसंद आता है, मुझे तो इसका टेस्ट बिल्कुल भी समझ में नहीं आया। इस लेमन आइस टी को मैं रेट करना चाहूंगा 10 में से 2 नंबर। भाई मेरे लिए तो बिल्कुल बेकार है ये।